सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये मेरा पहला यूट्यूब वीडियो है। वीडियो का टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि ये वीडियो किस रिलेटेड है। मैं आपको बता दूँ कि केरला में बारिश होने की वजह से डैम भर चुका था। डैम का पानी छोड़ने की वजह से केरला में फ्लड आ गया और उस फ्लड की वजह से, उस बाढ़ की वजह से केरला के रोड्स तक दिख नहीं रहे। एयरपोर्ट भी डूब चुका है। कितनी फैमिलीज बेघर हो गए, कितने लोग बेघर हो गए। ये वीडियो उसी चीज़ के लिए है। मैं चाहता हूँ कि हम सब मिलके केरला को सपोर्ट करें। केरला को सपोर्ट करने के लिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। गवर्नमेंट का लिंक भी है डोनेशन करने के लिए, प्लस आप पेटीएम भी कर सकते हो, आप अमेज़ॉन के थ्रू भी भेज सकते हो कुछ ना कुछ ऑर्डर करके। NGOs लिस्टेड है अमेज़ॉन से, तो आप चेकआउट कर सकते हो। तो मैं आपको बता दूँ सबसे पहले कि पेटीएम सबसे आसान तरीका है उनको हेल्प करने का, और सच में उन्हें हमारी ज़रूरत है। हमारे इंडिया का एक ट्रेंड है कि इंडिया के जो लोग हैं वो उन चीज़ों को सबसे पहले फॉलो करते हैं जिन चीज़ों का मतलब नहीं है। मैं सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि किकी चैलेंज हो गया, ये स्वैग वाली टोपी हो गई, हेलो फ्रेंड्स चाय पी लो हो गया, ये सब चीज़ों को फॉलो करने में कौन सा क्या मिलता है आपको फॉलो करने के बाद? इन सब चीज़ों को ट्रेंड बनाने में क्या मिलता है आपको? मैं सिर्फ यही चीज़ बोलना चाहता हूँ कि एक बहुत अच्छी चीज़ मैंने ऑब्ज़र्व की है कि इंटरनेट के थ्रू आज बहुत लोग केरला को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ अगर आपको नहीं पता है तो आप भी सपोर्ट करिए। आप 10 रुपया, 50 रुपया, 100 रुपया, आपसे आपकी जितनी कैपेबिलिटी है आप उतना दे के हेल्प कर सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है अगर आप 10 रुपये के हिसाब से भी देखते हो। आपको पता है अपने इंडिया की 100 करोड़ की आबादी है। अगर 10 रुपीज़ के हिसाब से भी 100 करोड़ मल्टीप्लाई करें तो कितना होता है? 1 रुपये के हिसाब से 10 रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। अगर पैसे की बात करें तो दिन में हम 10 रुपये, 50 रुपये, 20 रुपये, 5 रुपये, 100 रुपये ये ऐसे ही उड़ा देते हैं। अगर हमारे 10 रुपये से, सिर्फ 10 रुपये से अगर किसी की हेल्प हो सकती है, अगर हम दिन में सिगरेट ना पी करके, गुटखा ये सब फालतू चीज़ें ना करके सिर्फ ये 10 रुपये वहाँ तक पहुँचा पाए तो उनकी कितनी मदद हो सकती है, उनको कितना हेल्प हो जाएगा। आप ज़रा ये सोचना, सिर्फ हमारे 10 रुपये से। और बाकी आपके ऊपर है। आपको लगता है कि आप उससे ज़्यादा दे सकते हो तो वेल एंड गुड, आप प्लीज़ सपोर्ट करिए। मैं सिर्फ इतना ही बोलना चाहूँगा कि मैंने भी सपोर्ट किया है, मैंने भी डोनेट किया है, कुछ रुपए मैंने भी डोनेट किए। आप भी डोनेट करिए। आपके छोटे से डोनेशन से उनकी ज़िंदगी बच सकती है, उनकी ज़िंदगी में कुछ सुधार आ सकता है, उनको कुछ मिल सकता है। और वैसे भी समथिंग इज़ कुकिंग ऑन माई माइंड, थोड़ा सा वक्त लगेगा बट आपको कुछ अच्छा देने की कोशिश करूँगा, कुछ अच्छा प्रोवाइड करूँगा आपको। और टिल देन प्लीज़ कीप सपोर्टिंग इंडिया, कीप सपोर्ट योर फैमिली।